हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस वक्त पेशावर कायरोप्रैक्टिक सेंटर में हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर माजिद साहब, जो कि साइकोलॉजिस्ट भी है और हिजामेटोलॉजिस्ट भी है। उनको लोअर बैक का प्रॉब्लम था। आए आपको दिखाते हैं। हमने उनका ट्रीटमेंट किया और ऑन द स्पॉट क्या रिजल्ट मिला उनकी रिव्यू लेते हैं। डॉक्टर माजिद साहब विज़िट के लिए आए हुए थे। उनको लोअर बैक का प्रॉब्लम लंबे अरसे से चल रहा था प्रॉब्लम। तो उन्होंने पीसीएसी आकर हमें और हमारे सेंटर को, हमारे सेटअप को अप्रिशिएट भी किया। उन्होंने कहा कि मेरा भी ट्रीटमेंट करवा दे। अब आपको ट्रीटमेंट थोड़ा बहुत दिखाते हैं। इससे पहले आप लोगों ने हमारा जो प्रोसीजर है वो नहीं देखा होगा। थोड़ा बहुत आप लोगों को गाइड करते हैं कि हमारे यहाँ तकरीबन कुछ इस तरह प्रोसीजर होता है उन लोगों के लिए, स्पेशली जिनके लोअर बैक प्रॉब्लम होते हैं, स्पेशली शैटिक प्रॉब्लम होता है। उन लोगों के लिए ये इलाज किसी नियामत से कम नहीं है, जिनको ऑपरेशन का कहा गया है और वो नॉन सर्जिकल सॉल्यूशन चाहते हैं अपने लोअर बैक पेन के लिए, डिस्क बल्जिंग के लिए, डिस्क हर्निएशन के लिए, स्केलियोसिस के लिए, स्पाइनस प्रोसेस के लिए, या आसान अल्फाज में कहूँ उन लोगों के लिए ये किसी नियामत से कम नहीं है। ये इलाज जिनके रीढ़ की हड्डी में कोई मसला हो या उनके नर्व पर गोश्त आ चुका है और जिसकी वजह से जो है उनको ऑपरेशन का कहा गया है। हमारे इस इलाज से दबी हुई नस जो है वो खुल जाती है बिल्कुल, और मोहरें अपनी जगहों पर आ जाती है। चलने फिरने में जो दिक्कत है वो ख़त्म हो जाती है। नॉर्मल रूटीन में बंदा आ जाता है। तो ये इलाज का एक प्रोसीजर है। इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें इस इलाज के अंदर यूज़ होती है, जो मेथड जो है वो यूज़ होती है। आप अगर हमारे इलाज से मुस्तफ़ीद होना चाहते हैं तो इन नंबरों पर आप रब्ता कर सकते हैं। एक्स्ट्रा के गाना एक्स्ट्रा के वजह कम नहीं तो मजीद بالانس اوت تدخلي واو ده لازم نضيف بعد ده صوت لنا بالانس اوت هيك هيك كده एक्स्ट्रा निश्रा बस सिर्फ एक्सटीरियर हाँ उसमें कुछ कबूल हाँ दस टेक्निक पेन वगैरह की कम हो ده وغير هذا الفرق ठीक अल्हम्दुलिल्लाह हाँ ना बोलो का ده تو ट्रीटमेंट को कोणता नाही ده यो हुआ चिकन गन इस्तेमाल करना दा आगे प्रेशर बनी ده خير المرض اللي ده यानी मतलब दा 90% चिकन تقريبا كور كده هذا दे लगूं जी हाँ ده पॉइंट्स चिकन को देखिए अपने साथ breathe in out breathe in breathe in out good check here
دانوت دې ده کنه بیخي داسې شوه چې دا خو عام نارمل سړی نه دومره نشي کولی. ها دا څه وایي؟ دا ښه ده ټول معمولي څه دا کې څومره تکلیف وکړه اوس دې ته مونږ دې چې څومره تکلیف هغې وجه دا وه چې پین په دې کې مو پین دې کې مو هغه پین ختم شو نو اوس تاسو دا فیل کوئ دا ډېر کم دی هغه بلکل ټیک شو دا ډېر دی صحیح ده.